नमस्ते दोस्तों। कुछ लोगों को रात को खराटे लेने का आदत है। तो जो लोग खराटे लेते हैं उनको तो कुछ मालूम नहीं पड़ता है, लेकिन उनका आसपास में जो लोग सोता है उनका जीना हराम हो जाता है। इसलिए प्लीज़ ये योगा ज़रूर उनको ज़बरदस्ती कराइएगा और उसके बाद बताइएगा। 2 हफ्ते में आपको फल मिल जाएगा। आप देखिए प्लीज़। इसका मेन कारण है यहाँ से लेके लंग्स तक पूरा चर्बी हो जाता है, जिसका मूल कारण है। तो बेसिक में तो मालूम नहीं होता है, वो तो सोए रहते हैं, लेकिन सबको आसपास वाला को बहुत तकलीफ होता है। तो इसका मूल कारण, उसको निवारण यही है, भस्त्रिका रिपीट जो बोलता है। हाथ कंधा लाइन में रहेगा और जोर से सांस लेना छोड़ना है। और दूसरा है, तीसरा है, इसमें यहाँ से लेके लंग्स तक पाकस्थल के जितना चर्बी है वो 15 दिन में एकदम करीबन खत्म हो जाएगा। और आपका खराटे तो हफ्ता भर 10 दिन में वो बंद हो जाएगा, नॉर्मल हो जाएगा। ये बहुत फ्रूटफुल रिजल्ट है। धन्यवाद।